अगर दोस्तों आप सभी को टिकराज यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हाउ टू इनेबल और डिसेबल कीबोर्ड टाइपिंग साउंड इन Redmi 15 5G फ़ोन पर। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों पहले तो आपको क्या करना है, सेटिंग को ओपन करना है। स्क्रॉल डाउन करके आपको एडिशनल सेटिंग पे आ जाना है और आपको यहाँ पे लैंग्वेज एंड इनपुट का ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पे मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पे देखिए जीबोर्ड का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, तो आप उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए प्रेफरेंस दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कीजिए और आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है दोस्तों। और आपको यहाँ पे देखिए साउंड का ऑप्शन आ रहा है, प्ले व्हेन टैपिंग की, तो इसको ऑन की दीजिए और वॉल्यूम आपको कितना रखना है देखिए, आप हम 100 पे रखेंगे और बैक आना है। बैक आने के बाद हम चेक करेंगे, देखेंगे कितना साउंड आ रहा है। हम मैसेज पे खुलेंगे, कीबोर्ड देखेंगे, देखिए आपका साउंड आ रहा है टक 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 करके। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपना कीबोर्ड पे साउंड को ऑन कर सकते हैं। और एक तरीका बताऊंगा आपको, ज़्यादा अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से कर सकते हो, जैसे कि आप व्हाट्सएप में भी जा सकते हो या मैसेज के द्वारा भी कर सकते हो। मैसेज पे क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पे स्टार्ट चार्ट पे क्लिक कीजिए, एक नंबर पकड़ लीजिए किसी का भी पर, और इसमें क्या करना, इसको सारा कैंसिल कर दीजिए। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है देखना, आपका सेटिंग का गियर दिखा दे रहा है, उस पर क्लिक कीजिए और आपको देखिए परफॉर्मेंस पे आ गया सेम, और यहाँ पे अपना साउंड को जो है ऑन कर दीजिए, ऐसे ऑफ कर दीजिए और आप दोबारा अपना साउंड चेक कीजिए, आपका कीबोर्ड का साउंड जो है चलने लग जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद।